एक हरे भरे जंगल में, जहां पेड़ों की पत्तियां हवा के साथ गुनगुनाती थी और चिड़ियां मीठे सुर में गाना गाती थीं, वहीं रहता था एक नटखट सा बंदर, मिंटू। मिंटू बहुत शरारती था। हर वक्त उछलना कूदना, खेलना और मस्ती करना उसे बहुत पसंद था। लेकिन मिंटू में एक बात और थी, वो बहुत चालाक भी था। एक दिन खेलते खेलते मिंटू अचानक रुक गया। उसे लगा जैसे जंगल आज कुछ अलग सा है, मानो कोई रहस्य उसे बुला रहा हो। तभी उसकी नजर जमीन पर पड़ी। वहां जमीन पर एक चमचमाती घड़ी पड़ी थी, जिससे नीली रोशनी निकल रही थी। मिंटू ने घड़ी उठाई और हैरानी से उसे देखने लगा। जैसे ही उसने घड़ी खोली, घड़ी से एक नीली चमक निकली। मिंटू की आंखें फैल गईं। ये कोई आम घड़ी नहीं थी, ये थी जादुई घड़ी, जो भविष्य की झलक दिखा सकती थी। घड़ी ने मिंटू को एक दृश्य दिखाया, एक पेड़ जिस पर ढेर सारे मीठे केले लगे थे। मिंटू के मुंह में पानी आ गया। अगर मैं भविष्य देख सकता हूं, तो पहले वहां पहुंच सकता हूं। यह सोचकर मिंटू खुशी खुशी दौड़ पड़ा। कुछ ही देर में मिंटू उस जगह पहुंच गया और उसने सारे केले अकेले ही खा लिए, इतने ज्यादा कि उसे खुद भी भारी लगने लगा। लेकिन फिर भी वो खुश था। तभी जादुई घड़ी फिर से चमकी। इस बार उसकी रोशनी कुछ उदास सी थी। घड़ी ने मिंटू को एक और भविष्य दिखाया। इस बार उसका सबसे अच्छा दोस्त गोलू खरगोश पेड़ के नीचे उदास बैठा था। वहां केले नहीं थे और गोलू की आंखों में उदासी थी। मिंटू का दिल कांप गया। उसे समझ आ गया कि उसकी लालच की वजह से उसका दोस्त दुखी हो गया है। पहली बार मिंटू को अपनी गलती का एहसास हुआ। वो चुपचाप बैठ गया, कभी घड़ी को देखता, कभी जमीन को। मुझे इसे ठीक करना होगा, मिंटू ने मन ही मन फैसला किया। तभी जादुई घड़ी तेजी से चमकने लगी। नीली रोशनी चारों तरफ घूमने लगी और समय धीरे धीरे पीछे चल पड़ा। सब कुछ थमसा गया और मिंटू को एक और मौका मिल गया। इस बार मिंटू ने केले अकेले नहीं खाए। उसने प्यार से केले गोलू को दिए। गोलू पहले हैरान हुआ, फिर मुस्कुरा दिया। दोनों दोस्त साथ बैठकर केले खाने लगे। हंसी फिर से जंगल में गूंजने लगी। दोस्ती फिर से जिंदा हो गई। काम पूरा होते ही जादुई घड़ी धीरे धीरे चमक बनकर नीचे आ गई। लेकिन उसकी सीख मिंटू के दिल में रह गई। मिंटू ने समझ लिया था, भविष्य देखने से ज्यादा जरूरी है आज सही फैसला लेना। दोस्तों, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट में बताओ और शेयर जरूर करो।